Hello everyone, so today we are going to revise chapter number 2 of history of class 8. The name of the chapter is From Trade to Territory. So today we will be revising 28 MCQ questions, and I guarantee you that if you will watch the full video and if you will do very well in this revision session, then you will surely able to score very good marks in the MCQ sections of your half yearly exam of class 8 social science. So without wasting any time, let's start. This is the first question. Okay, the question is, the last powerful Mughal emperor established control over a very large part of the territory that is known as India. So after his death in 1707, many Mughal governors and big zamindars began asserting their authority and established regional kingdoms. As powerful regional kingdoms emerged in various parts of India, Delhi could no longer function as an effective center. So who was the last powerful Mughal ruler? Okay, sabse zyada powerful Mughal ruler kaun tha? There are four options: Akbar, Shah Jahan, Humayun and Aurangzeb. Okay, so I am giving you 5 to 6 seconds time. So, according to me, Aurangzeb was the last powerful Mughal emperor. Yaad rakhna, powerful. Theek hai? Aise agar pucha jayega last Mughal emperor, to Bahadur Shah Zafar honge. Lekin in this question, it is asked that powerful Mughal emperor. To main Aurangzeb mark kar raha hun. Okay, let's check the answer. Yeah, absolutely correct. Aurangzeb was the last powerful Mughal emperor. Got it? So, in this way, we'll be doing the remaining 27 questions. Okay, watch the full video and you will surely be able to score very good marks, especially in the MCQ sections during your exam. So, question number 2. By the second half of the 18th century, a new power was emerging on the political horizon, the British. They originally came to India as a small trading company and were reluctant to acquire territories. Unki aadat ho gayi thi. When did the East India Company acquire a charter from the ruler of England, Queen Elizabeth I? यहाँ पे आपको समय बताना है, साल बताना है. Granting it the sole right to trade with the East. The options are 1600, 1500, 1550 or 1620. I'll be giving you 5 seconds. You all can comment your answer in the comment section, live chat section. Okay. Time up. So according to me, 1600, the year 1600 is the right answer. Let's check it. Absolutely correct. So without wasting much time, let's move to the other question. Question number 3. With the charter from Queen Elizabeth granting it the sole right to trade with the East India Company could venture across the oceans looking for new lands from which it could buy goods at a cheaper price and carry them back to Europe to sell at higher prices. How did mercantile trading companies in those days make profit? Mercantile trading ke bare mein maine aapko bahut acche se elaborately samjhaya hai isi chapter ke video lecture mein. Okay, aap ja karke videos mein us chapter ke video lecture ko dhoond karke ek baar dekh sakte ho for better understanding. Iski madad se aap sare ke sare MCQs hi bahut acche se solve kar paoge aur subjective questions bhi bahut easily bana paoge. Okay, so let's look at the options. By excluding competition, by educating people about sea travel, by buying at high prices and selling at low, none of them. So according to me, the correct answer will be option number 1, by excluding competition. Kyunki sirf East India Company ko whole soul right karne matlab trade karne ka anumati mila tha Queen Elizabeth ke dwara. Queen Elizabeth ने क्यों दिया था? Because मैंने बताया था वीडियो में, because she was also one of the shareholders, वो भी one of the director थी East India Company की. आप लोग किसी ज़्यादातर आपको किसी बुक में मिलेगा नहीं देखने को, but reality यही है. So let's check the answer. Yeah, by excluding competition, it's the right option. So let's move to question number 4. The Royal Charter could not prevent other European powers from entering the eastern markets. The Portuguese had already established their presence in the western coast of India with their base in Goa. Portuguese pehle hi aa gaye the. The first English ship sailed down the west coast of Africa
राउंड द केप ऑफ गुड होप, नाउ केप ऑफ गुड होप कहाँ पे, अफ्रीका में है, एंड क्रॉस द इंडियन ओशन. सो हु डिस्कवर्ड दिस सी रूट टू इंडिया इन 1498? दिस इज अ वेरी फैक्चुअल क्वेश्चन, आप लोग सबको पता ही होगा. जब नहीं पता है तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, वास्को डी गामा ने डिस्कवर किया था सी रूट. मैंने अपने वीडियो लेक्चर में बहुत बार इनका नाम लिया है, वास्को डी गामा. लेट्स चेक, या इट्स एब्सोल्युटली करेक्ट. सो क्वेश्चन नंबर 5, बाय द अर्ली 17th सेंचुरी द डच टू वर एक्सप्लोरिंग द पॉसिबिलिटीज ऑफ ट्रेड इन द इंडियन ओशन. सून द फ्रेंच ट्रेडर्स अराइव्ड ऑन द सीन. द अर्ज टू सिक्योर मार्केट्स देयरफॉर लेड टू फियर्स बैटल्स बिटवीन द ट्रेडिंग कंपनीज. सो व्हाट वर द थिंग्स दैट ऑल यूरोपियन कंपनीज वांटेड टू बाय फ्रॉम इंडिया. ऐसी क्या चीज थी इंडिया में जो कि सारी की सारी यूरोपियन कंपनीज, बी इट फ्रेंच, बी इट पोर्चुगीज, बी इट ब्रिटिशर्स, बी इट डच, सब इंटरेस्टेड थे. ओके, द ऑप्शंस आर राइट नाउ, मींस इट इज विजिबल ऑन द स्क्रीन, आप लोग पढ़ लो. 5 to 10 सेकेंड्स का मैं टाइम दे रहा हूँ. So option number 1 is the correct answer according to me. They were attracted by cotton, silk, pepper, cloves, cardamom and cinnamon. Let's check it. Yeah, it's absolutely correct. So moving to question number 6. The first English factory was set up on the banks of the river Hooghly. Ye Kolkata ke paas mein hai. Ye distributary hai river Ganges, yani river Ganga ki. This was the base from which the company's traders, known at that time as factors, operated. The factory had a warehouse where goods for export were stored and it had offices for company officials. So as trade expanded, the company persuaded merchants and traders to come and settle near the factory. So in which year was this factory set up? Ye factory jo hai East India Company ki, jo ki unhone Hooghly Nadi ke tat pe sthapit kiya tha, ye kaun se saal mein kiya tha? According to me, it was the year 1651. Okay, 1651. आप लोग चैट में अपना आंसर लिखते चले. Yeah, 1651 जिन्होंने किया सबका सही है. Okay, it's correct. Now question number 7. By 1696, the English factory on the banks of River Hooghly began building a fort around its settlement. इन्होंने fortification, किला बंदी करना शुरू कर दिया. 2 years later, इन्होंने मुगल officials को bribe करना शुरू कर दिया. It bribed Mughal officials into giving the company zamindari rights over 3 villages, one of which was Dash. It also persuaded the Mughal emperor Aurangzeb to issue a farman granting the company the right to trade duty free. तो उस गांव का नाम बताना है आपको, okay? कौन सा गांव था? इस ऑप्शन में से कालीकट था, दिल्ली था, मद्रास था या औरंगाबाद? तो मेरे हिसाब से 1696 की बात हो रही है यहाँ पे और हुगली नदी के बारे में बात हो रही है, तो आप लोग पता लगा सकते हो कि बंगाल का ही कोई गांव होगा. तो ऑप्शन नंबर 1 कैलीकट. लेट्स चेक, या इट्स एब्सोल्युटली करेक्ट. सो मूविंग टू द अनदर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8. थ्रू द अर्ली 18th सेंचुरी द कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द कंपनी एंड द नवाब्स ऑफ बंगाल इंटेंसिफाइड. ओके, बहुत ज्यादा झगड़ा होना शुरू हो गया, मींस माहौल गर्म हो गया था, जैसे अभी इंडिया और चाइना के बीच में है. ओके, सो मुर्शीद कुली खान, वो उस समय बंगाल के नवाब थे, was followed by Ali Wardi Khan, उनके बाद Ali Wardi Khan आए और उनके बाद Sirajuddaula आए as the Nawab of Bengal. So after the death of which famous Mughal emperor did the Bengal Nawabs begin asserting their power and autonomy as other regional powers were doing at that time? तो कौन से मुगल एम्पायर की मौत के बाद, यानी 1797 से, आप लोगों को मैंने आंसर ही बताई दिया है 1797 में किसका डेथ हुआ था, औरंगजेब का डेथ हुआ था. तो ऑप्शन नंबर 1 इज द करेक्ट आंसर. लेट्स चेक इट, या इट्स करेक्ट. ओके, तो यानी औरंगजेब के बाद उनके जितने भी गवर्नर जनरल्स थे उन्होंने अपने पर्टिकुलर टेरिटरीज पे अपने आप को इंडिपेंडेंट रूलर घोषित कर दिया. ओके, लेक्चर में भी बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया हुआ, आप लोग देख सकते हैं. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 9. बंगाल नवाब्स रिफ्यूज्ड टू ग्रांट द कंपनी कंसेशंस, डिमांडेड लार्ज ट्रिब्यूट्स फॉर द कंपनीज राइट टू ट्रेड, डिनाइड एनी राइट टू मिंट कॉइंस, कॉइंस बनाने की, इशू करने की सारी राइट्स को छीन लिया गया, एंड स्टॉप्ड इट फ्रॉम एक्सटेंडिंग इट्स फोर्टिफिकेशन. सो दीस कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट लेड टू कॉन्फ्रंटेशन, तो टेंशन होना शुरू हो गया बंगाल के नवाब्स में और कंपनी के ऑफिसर्स में. नाउ विच फेमस बैटल डिड दिस फाइनली कल्बिनेट इन, लास्टली कौन सा बैटल हुआ ये कॉन्फ्लिक्ट्स के बाद में? बैटल ऑफ प्लासी हुआ, बैटल ऑफ पानीपत हुआ, बैटल ऑफ झांसी हुआ, या बैटल ऑफ मैसूर हुआ? ओके, तो मेरे ख्याल से बैटल ऑफ प्लासी हुआ था. ओके, बैटल ऑफ प्लासी इसका नाम क्यों है ये आप लोग वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा. ओके, दीज क्वेश्चंस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, तब आप लोग समझ लो.
ठीक है. सो अकॉर्डिंग टू मी बैटल ऑफ प्लासी ऑप्शन नंबर 1 इज द करेक्ट आंसर. लेट्स चेक इट. या एब्सोल्युटली करेक्ट. बैटल ऑफ प्लासी की वजह से बंगाल नवाब्स और कंपनी ऑफिशियल्स के बीच में झगड़ा हुआ था, बट विच मींस बहुत टेंशन हुआ था, जिसकी वजह से फिर बैटल ऑफ प्लासी होता है. नाउ जब अलीवर्दी खान का डेथ होता है 1756 में, सिराजुद्दौला नवाब बनते हैं बंगाल के. ही मार्च विद 30,000 सोल्जर्स टू द इंग्लिश फैक्ट्री एट कासिम बाजार, कैप्चर्ड कंपनी ऑफिशियल्स, लॉक द वेयर हाउस, डिसआर्म्ड ऑल इंग्लिशमैन एंड ब्लॉकेटेड देयर इंग्लिश शिप्स ऑल्सो. देन ही मार्च टू कैलकाटा टू एस्टैब्लिश कंट्रोल ओवर द कंपनीज पोर्ट देयर. व्हेन डिड रॉबर्ट क्लाइव लीड द कंपनीज आर्मी अगेंस्ट सिराजुद्दौला एट प्लासी? तो रॉबर्ट क्लाइव ने कब लीड करना शुरू किया? सो ऑप्शन नंबर 1 is 1759, option number 2 is 1757, option number 3 is 1756 and option number 4 is 1758. बहुत मिलता जुलता सब साल है. अगर आप लोगों को एकदम एग्जैक्ट आंसर पता है तो आप लिख सकते हो. मुझे तो पता है. सो अकॉर्डिंग टू मी इट्स 1757. लेट्स चेक इट. ओके इट्स करेक्ट. 1757 इज द राइट आंसर. 1757 में रॉबर्ट क्लाइव ने अपनी आर्मी को सिराजुद्दौला के खिलाफ खड़ा किया था. ओके नाउ क्वेश्चन नंबर 11. द बैटल ऑफ प्लासी बिकेम फेमस बिकॉज इट वाज द फर्स्ट मेजर विक्ट्री ऑफ द इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी. हु बिकेम द नवाब ऑफ बंगाल आफ्टर सिराजुद्दौला? तो सिराजुद्दौला के बाद कौन बनता है नवाब ऑफ बंगाल? आप लोगों ने अगर वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा इसका आंसर. अलीवर्दी खान ये तो बहुत पहले थे. मुर्शीद कुली खान जस्ट पहले थे. मीर कासिम नहीं बनते हैं. अकॉर्डिंग टू मी मीर जफर ही बनते हैं. ओके तो मीर जफर बनते हैं सिराजुद्दौला के बाद नवाब. लेट्स चेक इट. क्या मैं सही बोल रहा हूँ या गलत? ओके इट्स करेक्ट. मीर जफर. नाउ अब मीर जफर से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया. इस क्वेश्चन को मैंने उसी तरीके से डिजाइन किया हुआ. तो मीर जफर प्रोटेस्टेड आफ्टर द कंपनी मेड हिम द नवाब ऑफ बंगाल कॉजिंग द कंपनी टू डिपोज हिम एंड इंस्टॉल मीर कासिम इन हिज प्लेस. When Mir Qasim complained, he in turn was defeated in a battle fought at Buxar, driven out of Bengal and Mir Zafar was reinstalled. यहाँ पे क्या है? Mir Zafar को बनाया गया, फिर Mir Zafar ने complain करना शुरू किया, तो फिर company ने Mir Qasim को बना दिया, फिर Mir Qasim को भी जब बुरा लगने लगा कि अरे नवाब बनने का कोई मतलब ही नहीं, कोई मजा ही नहीं आ रहा, तो वापस से Mir Qasim को भगा दिया गया. Battle of Buxar में हरा भी दिया गया और बंगाल से लात मार के भगा दिया गया और फिर वापस से Mir Zafar को नवाब ऑफ बंगाल री इंस्टॉल कर दिया गया. सो इन विच ईयर वॉज द बैटल ऑफ बक्सर फॉट? बैटल ऑफ बक्सर कौन से ईयर में लड़ा गया था? 1764, 65, 1774 या 1760 में? तो मेरे ख्याल से बैटल ऑफ बक्सर जो है वो 1764 में हुआ था. चेक करते हैं. या एब्सोल्युटली करेक्ट. नाउ क्वेश्चन नंबर 13. द मुगल एम्परर अपॉइंटेड द कंपनी एज द दीवान ऑफ द प्रोविंसेस ऑफ बंगाल. द दीवानी अलाउड द कंपनी to use the vast revenue resources of Bengal. This solved a major problem wherein the company had to buy most of the goods in India with gold and silver imported from Britain because the options are the company had no revenues in India. It was very tedious to calculate the differences in the values of currencies of Britain and India. The prices of the goods was very high. At the time, Britain had no goods to sell in India. कौन सा option सही होगा ये आप बताओ. तो मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर 1 द कंपनी हैड नो रेवेन्यूज इन इंडिया विल बी द करेक्ट आंसर. लेट्स चेक इट. ओके बिल्कुल सही है. ठीक है अब हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 14. सो आफ्टर द बैटल ऑफ बक्सर द कंपनी अपॉइंटेड रेसिडेंट्स इन इंडियन स्टेट्स. रेसिडेंट्स को अपॉइंट कर लिया गया. रेसिडेंट्स कौन थे? ये परमानेंट ऑफिसर्स थे ब्रिटिश आर्मी के. Through these residents, the company officials began interfering in the internal affairs of the Indians. अब ये जो residents थे, इन लोगों ने राजाओं के administration को हथियाने की कोशिश की. Internal affairs में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया था. They even attempted to decide who was to be the successor to the throne and who was to be appointed in administrative post. Sometimes the company forced the states into a subsidiary alliance. अब subsidiary alliance का मतलब मैंने समझाया हुआ है. आप लोग जाकर के वीडियो में देख सकते हो. लेक्चर में देख सकते हो. व्हाट डज दिस टर्म सब्सिडरी अलायंस मीन? द ऑप्शंस आर गिवन ओवर हियर. ऑप्शंस पढ़ लो. 10 सेकंड्स का टाइम दे रहा हूं मैं और करेक्ट आंसर या करेक्ट ऑप्शन बताओ मुझे. ये सब्सिडरी अलायंस का मतलब क्या होता है?
सो मेरे ख्याल से सब्सिडियरी लाइंस का मतलब होता है कि इंडियन रूलर्स वर नॉट अलाउड टू हैव देयर इंडिपेंडेंट आर्म फोर्सेस. उनके जो भी आर्मी थी उन सारे आर्मियों को इंग्लिश ऑफिशियल्स ने बोला कि सब्सिडियरी अलायंस के तहत आप हमारे पास छोड़ दो, हम इन्हें क्या करेंगे, ट्रेन करेंगे, मॉडर्न वॉरफेयर टेक्निक सिखाएंगे, और इसके बदले आप जो भी फी बनता है, जो भी क्या उसे बोलते हैं मेंटेनेंस फी होता है, वो आपको देना पड़ेगा. और जब इंडियन ऑफिशियल इंडियन किंग्स जब ये नहीं दे पाते थे तो उनके बड़े बड़े टेरिटरीज को अंग्रेज अपने अंदर ले लिया करते थे. बोलते थे कि चलो फिर ठीक है, अगर आप पैसे नहीं दे पाओगे, मेंटेनेंस फी नहीं दे पाओगे, तो अपने टेरिटरी का जो कुछ हिस्सा है, कुछ जमीन है, वो आप हमारे नाम कर दो, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम कर दो. सो अकॉर्डिंग टू मी ऑप्शन नंबर 1 विल बी द करेक्ट आंसर. लेट्स चेक इट. या सब्सिडियरी अलायंस का मतलब यही होता है. नाउ क्वेश्चन नंबर 15. अंडर सब्सिडियरी अलायंस व्हेन रिचर्ड वेलेस्ली वाज द गवर्नर जनरल द नवाब ऑफ डैश वाज फोर्स्ड टू गिव ओवर हाफ ऑफ हिज टेरिटरी टू द कंपनी इन 1801 एज ही फेल्ड टू पे द सब्सिडियरी फोर्सेस. यानी सब्सिडियरी अलायंस का जो मेंटेनेंस फी है वो 1801 में नवाब, कहां के नवाब थे जो फेल हो गए थे, तो उनसे आधी टेरिटरी उनकी ले ली गई थी. बताइए अवध के, बंगाल के, अलाहाबाद के या कलकत्ता के? तो कलकत्ता के तो हो नहीं सकता है. ओके, कलकत्ता उस समय था ही नहीं, कालीकट गांव था वो. सो अकॉर्डिंग टू मी, मेरे हिसाब से ये अवध के नवाब थे. ठीक है, इनका नाम आप लोग अगर लिख सकते हो तो लिख लो, मैंने एक्सप्लेनेशन के टाइम में इनका नाम बताया था. ठीक है, अभी फिर से बता देता हूँ, अवध के नवाब थे, उनका नाम था वाजिद अली शाह. ठीक है, वाजिद अली शाह, उनसे उनका हाफ टेरिटरी ले लिया गया था. और ये बोला गया था कि इतनी बड़ी टेरिटरी है, ये इस पर रूल करने के लायक नहीं है, इनकी कैपेबिलिटी नहीं है इतनी बड़ी टेरिटरी पर रूल करने के लिए, इनसे ले लिया गया था जबरदस्ती. सो मूविंग टू क्वेश्चन नंबर 16. इन 1785 टीपू सुल्तान स्टॉप द एक्सपोर्ट ऑफ सैंडलवुड. सैंडलवुड यानी चंदन की लकड़ी होती है, पेपर मतलब आप जानते हो, कार्डमम, थ्रू द पोर्ट ऑफ हिज किंगडम एंड डिसअलाउड लोकल मर्चेंट्स फ्रॉम ट्रेडिंग विद द कंपनी. What was the kingdom of Tipu Sultan called? बहुत easy है ये. Tipu Sultan के kingdom का क्या नाम था? Mysore नाम था. आप लोग majority of you might be knowing this. चलो move करते हैं question number 17 पे. The British saw Haider and Tipu as ambitious, arrogant and dangerous. So 4 battles were fought with them and only in the last battle did the company ultimately win by killing Tipu Sultan. तो ये कौन सा बैटल था जिसमें टीपू सुल्तान की हत्या कर दी जाती है और उनके टेरिटरी को एनेक्स कर लिया जाता है? बैटल ऑफ प्लासी था, बैटल ऑफ पानीपत था, बैटल ऑफ झांसी था या बैटल ऑफ सेरंगीपट्टम था? बहुत इजी है, बैटल ऑफ सेरंगीपट्टम. जिन्होंने लेक्चर वीडियो देख लिया होगा उनके लिए सारा क्वेश्चन ईजी ही होगा और एग्जाम में भी उन्हें ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. आप 2-3 लेक्चर वीडियो देख लो और उसके बाद मैं ये रिविजन सीरीज बनाते चलूंगा. आपके एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, सॉरी क्वेश्चंस मैं बोल रहा हूँ, जितने भी चैप्टर्स आ रहे हैं उनसे रिलेटेड एमसीक्यू, फिल इन द ब्लैंक्स कोशिश करता हूँ, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए भी बना दूंगा. और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो. ओके, सो बैटल ऑफ सेरंगीपट्टम मैंने मार्क किया है, चेक करते हैं. ओके, या इट इज करेक्ट. नाउ लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 18. सो विद द थर्ड बैटल ऑफ पानीपत द मराठास ड्रीम ऑफ रूलिंग फ्रॉम दिल्ली वॉज शैटर्ड. महाजी सिंधिया एंड नाना फडनीस वर टू फेमस मराठा सोल्जर्स एंड स्टेट्समैन. स्टेट्समैन मतलब नेता ऑफ द लेट 18th सेंचुरी. सो इन विच ईयर वॉज द थर्ड बैटल ऑफ पानीपत फॉर? थर्ड बैटल ऑफ पानीपत कौन से ईयर में लड़ा गया था? ओके, आप बता सकते हैं तो बताइए. मेरे हिसाब से ये 1761 है, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत. एब्सोल्यूटली करेक्ट. ओके, चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ. The British subdued the Marathas in a series of wars. बहुत सारे wars में Britishers Marathas से लड़े हैं. In the first war that ended in 1782, ये Treaty of Salbai से खत्म हुआ था. There was no clear victor, इसमें कोई भी जीत हासिल नहीं हुआ था. From 1803 to 1805, the second Anglo-Maratha war was fought on different fronts, अलग-अलग जगह पे हो रहा था. Resulting in the British winning Odisha और second, ये आप लोगों के notes में भी लिखा हुआ सारा कुछ. Second Anglo-Maratha war में Britishers जो हैं वो Odisha को ऑक्यूपाई कर लेते हैं और नॉर्थ में यमुना रिवर के अगल बगल का एरिया जैसे आगरा और दिल्ली, ये पहले मराठास के अंदर में था लेकिन इनसे ब्रिटिशर्स अपने अंडर में ले लेते हैं. और जो थर्ड एंग्लो मराठा वॉर फाइनली क्रश द मराठा पावर, पूरे तरीके से मराठा पावर को क्रश कर देता है. एंड द पेशवा वॉज रिमूव्ड एंड सेंट अवे टू बिथुर
नियर कानपुर विद अ पेंशन, बोल दिया गया कि आप बिथुर जाओ वहां रहो ठीक है और आपको पेंशन दे दिया जाएगा हर महीने। द कंपनी नाउ हैड कंप्लीट कंट्रोल ओवर द टेरिटरीज साउथ ऑफ द विंध्या, विंध्या पहाड़ियां जो है। ड्यूरिंग विच ईयर वॉज द थर्ड एंग्लो मराठा वॉर फॉर, तो थर्ड एंग्लो मराठा वॉर कौन से साल में लड़ा गया था? ये देखो आपको सिर्फ और सिर्फ इसमें एमसीक्यू ही नहीं मिल रहा है, इसमें बहुत सारा इंफॉर्मेशन भी मिल जा रहा है जिसे अगर आप याद रखोगे तो एग्जाम में सब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव आंसर्स लिखने में बहुत फायदा, बहुत ही मतलब मदद मिलेगी आप लोगों को। ओके तो गेस करो क्या हो सकता है इसका आंसर, आप लोग कमेंट कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर टू 1817 टू 1819 ये थर्ड एंग्लो मराठा वॉर का टाइम पीरियड है। ओके दैट इज द करेक्ट आंसर। लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 20। सो अंडर लॉर्ड हेस्टिंग्स द गवर्नर जनरल ये थे 1813 से 1823 तक, एक न्यू पॉलिसी ऑफ पैरामाउंसी वॉज इनिशिएटेड। द कंपनी क्लेम दैट इट्स अथॉरिटी वॉज पैरामाउंट और सुप्रीम, कंपनी ने क्लेम करना शुरू कर दिया कि मेरी अथॉरिटी सबसे सुप्रीम है। Hence its power was greater than that of Indian states. So Rani Chennamma took to arms and led an anti-British resistance movement. Britishers ke khilaf khadi ho gayi Rani Chennamma. Aur fir unko 1824 mein arrest kar liya jata hai aur wo jail mein 5 saal tak rehti hai aur 1829 mein unki death ho jati hai. So where was Rani Chennamma from? Rani Chennamma kahan ki rani thi? Kis jagah ki rani thi? Bata sakte ho? Awadh ki thi, Kittur ki thi, Jhansi ki thi ya Mysore ki thi? Batao. Guess karo. तो मेरे हिसाब से ये कित्तूर की रानी थी। ओके अब ये कित्तूर कहाँ है? ये कित्तूर है मैसूर में, वही टीपू सुल्तान का जो प्रेसिडेंसी था, या प्रेसिडेंसी नहीं बोलेंगे किंगडम था। ओके टीपू सुल्तान का जो किंगडम था वहीं पे कित्तूर है, तो रानी चेन्नम्मा वहीं की थी। ओके चेक करते हैं आंसर, एब्सोल्युटली करेक्ट। नाउ क्वेश्चन नंबर 21। इन द लेट 1830s द इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी बिकेम वरीड अबाउट रशिया। It imagined that Russia might expand across Asia and enter India from the northwest. Driven by this fear, the British now wanted to secure their control over the northwest. What did the British do to achieve this? आप options पढ़ सकते हो, Britishers ने क्या किया Russia पे control करने के लिए? Options पढ़ो, 10 second का time देता हूँ मैं। Answer भी आप correct option लिख सकते हो live chat में या comment section में। तो टाइम अप, ब्रिटिशर्स ने क्या किया था? दे फॉट अ प्रोलॉन्ग्ड वॉर विद अफगानिस्तान बिटवीन 1838 एंड 1842 एंड एस्टैब्लिश्ड इनडायरेक्ट कंपनी रूल देयर। लेट्स चेक इट, ऑप्शन नंबर वन इज द करेक्ट आंसर और नॉट? या इट इज करेक्ट। ओके आप लोगों को ये याद करना पड़ेगा, गॉट इट? क्योंकि उस समय हो सकता है ऑप्शन, अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए तो सेम ऑप्शन नहीं भी हो सकते हैं या ऊपर नीचे करके भी हो सकते हैं, तो इट इज अप टू यू, आप याद कर सकते हो इसे बहुत अच्छे से। Now, in order to protect its business interests with the company annexed or threatened to annex any Indian kingdom, this view continued to guide later British policies as well. When did the British annex these states of India? Britishers ने कैसे कैसे किन किन states को annex किया है, period wise यहाँ mention किया हुआ है। अगर आपको याद है तो आप लिखो, नहीं याद है तो फिर you can wait for 10 seconds. मैं आपको बता दूंगा 1848 सतारा, 1849 पंजाब, यहाँ पे बी छूट गया है, प्लीज पार्डन मी फॉर दिस, बहुत मेहनत करना पड़ता है तो एक आध मिस्टेक तो आप लोग पार्डन कर ही सकते हो। 1850 संबलपुर, 1852 उदयपुर, 1853 नागपुर, 1854 झांसी। सो ये करेक्ट क्रोनोलॉजी है, मैं इसी को मार्क करता हूँ, या आप लोग याद कर लोगे, ये क्रोनोलॉजी याद कर लोगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Now question number 23, the final wave of annexations occurred from 1848 to 1856. उस समय जो गवर्नर जनरल थे इंडिया के, उन्होंने एक पॉलिसी डिवाइस की that came to be known as the doctrine of lapse. So this doctrine declared that if an Indian ruler died without a male heir मतलब अगर उनका कोई पुत्र नहीं होता तो उनके जो पूरी टेरिटरी, जो पूरी किंगडम है वो लैप्स कर जाएगी, उनके पावर से छूट जाएगी और ईस्ट इंडिया कंपनी यानी ब्रिटिशर्स का राज उस पे हो जाएगा। तो विच गवर्नर जनरल इंट्रोड्यूस दिस डॉक्ट्रिन, इस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो लॉर्ड डलहौजी ने इंट्रोड्यूस किया था। ओके सी इट इज द करेक्ट आंसर। नाउ क्वेश्चन नंबर 24,
Warren Hastings was one of the many important figures who played a significant role in the expansion of company power. So, British territories were broadly divided into administrative units, जिसे presidencies बोला जाता था, और हर एक presidency के governor होते थे, और सारे governor एक governor general को report किया करते थे. So, the supreme head of the administration was the governor general. So, which were the three presidencies in British India? आप लोग सबको पता ही होगा, Bengal, Madras and Bombay presidency थी. Option number one. बंगाल, मद्रास एंड बॉम्बे, ये तीन प्रेसिडेंसीज थी. इन सारे में एक गवर्नर हुआ करते थे और ये सारे के सारे गवर्नर जो है वो एक सुप्रीम गवर्नर जनरल को रिपोर्ट किया करते थे. नाउ अ न्यू सिस्टम ऑफ जस्टिस वाज एस्टैब्लिश्ड बाय द ब्रिटिश वेयर इन ईच डिस्ट्रिक्ट वाज टू हैव टू कोर्ट्स. एक था क्रिमिनल कोर्ट जिसको फौजदारी अदालत बोलते हैं, देखो इसमें इंफॉर्मेशन दिया हुआ बहुत अच्छे से, और सिविल कोर्ट जिसको दीवानी अदालत बोलते हैं. तो मौलवीज एंड हिंदू पंडित्स इंटरप्रेटेड इंडियन लॉज, उन्होंने इंडियन लॉज को इंटरप्रेट किया ताकि यूरोपियन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स इसे समझ सके और सिविल कोर्ट में अप्लाई कर सके. तो द क्रिमिनल कोर्ट्स वर स्टिल अंडर अ काजी एंड अ मुफ्ती बट अंडर द सुपरविजन ऑफ द कलेक्टर्स. व्हेन वाज दिस सिस्टम ऑफ जस्टिस एस्टैब्लिश्ड? तो ये जो सिस्टम था, ये जो अदालत का सिस्टम था, फौजदारी अदालत और दीवानी अदालत का, ये सिस्टम कब एस्टैब्लिश किया गया था? 1772 में, 1765 में, 1770 में, 1782 में. लाइव चैट में लिखो आप लोग क्या होगा इसका आंसर. तो मेरे ख्याल से ये सिस्टम 1772 में एस्टैब्लिश किया गया था. ओके, लेट्स चेक इट. या करेक्ट, आप लोग याद करोगे अच्छे से. द ब्राह्मण पंडित्स गेव डिफरेंट इंटरप्रिटेशन ऑफ लोकल लॉज बेस्ड ऑन डिफरेंट स्कूल्स ऑफ द धर्मशास्त्र टू ब्रिंग अबाउट यूनिफॉर्मिटी. 11 पंडित्स वर आस्क्ड टू कंपाइल अ डाइजेस्ट ऑफ हिंदू लॉज एंड एन बी हलहेड ट्रांसलेटेड दिस डाइजेस्ट इनटू इंग्लिश. So by 1778, a code of Muslim laws was also compiled for the benefit of European judges. कि European judge ये Hindu law और Muslim laws को समझ सके उनके लिए. So under the Regulating Act of 1773, एक नया Supreme Court बनाया गया था. ठीक है, ये Supreme Court पूछा जा रहा है. ठीक है, ये Supreme Court आखिर सेटअप कहाँ हुआ था सबसे पहली बार? अभी तो ये दिल्ली में है, लेकिन पहले कहाँ सेटअप हुआ था? बंगाल में, कलकत्ता में. ओके, सी द करेक्ट आंसर. Now question number 27, this is the second last question. So under British administration, the main job of which principal figure was to collect revenue and taxes? So revenue or tax collect karne ka main job kiske haath mein tha? Collector ke haath mein tha. Pura question bhi nahi pad sakte, lekin aapko answer pata chal jayega. Aap log lekin pura padhoge, bina pura padhe answer mat karna. So collector will be the right answer. Okay, yeah, it is right. Now the last question of today's session. The colonial rule in India brought in some new ideas of administration and reform, but its power rested on its military strength. Pura ka pura colonial rule ka power military strength pe hi tha. Agar military kamzor pad gayi to colonial rule khatam. So identify the set where the words are followed by the correct meanings. Ab infantry ka matlab kya hota hai? Paidal, foot soldiers, cavalry ka matlab sawar soldiers on horseback, teerandaz ka matlab archers hota hai, sipahi matlab sipahi hota hai. और पीजेंस रिक्रूटेड एंड ट्रेन्ड एज सोल्जर्स. ये आप पूरा ऑप्शन पढ़ लोगे. ठीक है, पढ़ो आप अच्छे से. ठीक है, एंड देन यू विल मार्क द करेक्ट आंसर. सो मैं आपको बता दे रहा हूं कि जो फर्स्ट ऑप्शन है यही सही है. ओके, लेट्स चेक द आंसर. या ये बिल्कुल सही है, लेकिन आप लोग ये पूरा याद कर लोगे. इन्फेंट्री मतलब क्या होता है, कैवेलरी मतलब क्या होता है, तीरंदाज मतलब क्या होता है, सिपाही मतलब क्या होता है, ये बहुत अच्छे से पढ़ लोगे. इस वीडियो को पूरा देखिए, बार बार देखिए, एग्जामिनेशन के एक दिन पहले कम से कम 4 से 5 बार देखिए, फिर आपको और कुछ भी एमसीक्यू पढ़ने की जरूरत नहीं होगी. और इस चैप्टर का जो वीडियो लेक्चर है जो मैंने बनाया है, आप उसे भी देखें, 2-3 बार देख लो, आपको सब कुछ याद हो जाएगा बहुत अच्छे से. एंड यू विल बी एबल टू स्कोर वेरी गुड मार्क्स इन योर हिस्ट्री एग्जाम. बहुत अच्छा मार्क्स आपको मिलेगा, आई गारंटी यू फॉर दिस. ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज इसे लाइक करो. ठीक है, अगर कुछ भी क्वेरी है तो कमेंट करो एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स, सारे के सारे दोस्तों के साथ भी शेयर करो. तो अभी तो सोशल साइंस पहले हम लोग कंप्लीट करते हैं 15 तक. सोशल साइंस कंप्लीट होने के बाद हम लोग साइंस के वीडियो लेक्चर्स भी अपलोड करने वाले हैं. ओके, सो आपसे बस यही अनुमति है और विनती है कि क्लास 8 के और भी जो भी आपके फ्रेंड्स हो आप उन्हें बोलो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए. इट विल बी बेनिफिशियल फॉर देम ओनली. ओके,
So thank you and Jai Hind.